अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा जी, कफ़ यानी कि खांसी, मेडिसिन ले लेके थक गए हैं लेकिन आपकी कफ़ जो है वो जान नहीं छोड़ रही है। ये ब्रोंकाइटिस है। ब्रोंकाइटिस क्या होता है? आपके लंग्स के अंदर जो नालियाँ होती हैं उसमें किसी भी किस्म का कोई इन्फेक्शन हो जाए तो फिर उनमें इन्फ्लामेशन हो जाती है, सोजिश हो जाती है, म्यूकस उनके अंदर बनना शुरू हो जाता है ना, रेशा जिसे कहते हैं, और फिर वो खांसी की फॉर्म में बाहर आना शुरू हो जाता है। और आपको जिसको फिर हम बलगम का नाम दे देते हैं ना, स्पुटम भी कहते हैं इस स्टेज पे हम उसको, और आप लोगों को सांस लेने में भी दिक्कत हो सकती है। अच्छा, खांसी किसी भी किस्म की हो, खुश खांसी है या उसके साथ जो है ना वो स्पुटम आपको आ रहा है, तो दोनों सूरतों के अंदर ब्रोंकाइटिस के लिए भी मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही इफ़ेक्टिव और सिंपल सी रेमेडी लेकर के आई हूँ। अब रेमेडी क्या है? आप लोगों ने ले लेनी है ऑर्गेनिक टर्मेरिक यानी कि हल्दी, ठीक है, ऑर्गेनिक होनी चाहिए। अब आप लोगों ने करना क्या है, ये लेकर के इसको शॉप से ही ग्राइंड करवा लेंगे। अगर आपके पास आपका ग्राइंडर जो है वो इतना पावरफुल है तो घर आकर के आप इसको जो है वो ग्राइंड करके इसका फ़ाइन पाउडर आप बना लेंगे। किसी भी पैन में डाल के आप लोगों ने इस पाउडर को ड्राई रोस्ट करना है। कोई इसके अंदर घी नहीं डालना, कोई ऑयल नहीं डालना है। सिंपली पैन में डाल करके लो हीट पे आप लोगों ने 2 to 3 मिनट्स के लिए इसको ड्राई रोस्ट कर लेना है। मतलब इसका कच्चापन ख़त्म करना है आप लोगों ने। उसके बाद इसको रूम टेम्परेचर पे ठंडा करेंगे और इसको किसी भी एयर टाइट कंटेनर के अंदर, किसी भी जार में आप इसको स्टोर कर लेंगे। अब लेना कैसे है आप लोगों ने इसको? अगर तो आप लोगों को खुश्क खांसी है तो आप लोगों ने ये जिसको रोस्ट करके रखा था पाउडर को, टर्मेरिक यानी हल्दी का पाउडर, तो आप लोगों ने इसको हाफ़ टी स्पून, ठीक है, मॉर्निंग में, हाफ़ टी स्पून आप लोगों ने नाइट टाइम में। अगर आप लोगों को खुश्क खांसी है तो हाफ़ टी स्पून आप लोगों ने लेना है मिल्क के साथ। 1 गिलास या 1 कप जो है वो आप लोगों ने ल्यूक वार्म मिल्क होना चाहिए ना, नीम गर्म दूध। अच्छा, उसके अंदर इस स्टेज पे आप लोग 1 पिंच जो है ना वो सॉल्ट भी ऐड कर लेंगे, नॉर्मल जो सॉल्ट होता है हमारा। लेकिन अगर आप लोगों को खांसी के साथ स्पुटम आ रही है, बलगम आ रही है, तो आप लोगों ने यही हाफ़ टी स्पून इसी टर्मेरिक का लेना है, सुबह शाम लेना है। लेकिन आप लोगों ने इसको जो है वो पानी के साथ लेना है। कोशिश करें कि ल्यूकवार्म होना चाहिए। अगर ल्यूकवार्म नहीं ले रहे हैं तो नॉर्मल जो रूम टेम्परेचर पे हो एटलीस्ट आपने उसको लेना है। ठीक हो गया? तो जितना भी आप लोगों का प्रॉब्लम है, जितना भी इन्फेक्शन है, क्योंकि इस टर्मेरिक के अंदर जो है वो एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ भी पाई जाती हैं, इसके अंदर एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ भी पाई जाती हैं, और आपके जो ये एयर पैसेज वेज होते हैं लंग्स के अंदर, हवा के रास्ते होते हैं या हवा की जो थैलियाँ होती हैं, ये उन्हें भी क्लीन अप करती है, डेब्रिस को ये हटाएगी। ठीक हो गया? थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।